हाँ जी बोलो, क्या प्रॉब्लम हुआ था आपको? मेरे को बुखार बोलते बुखार बहुत है, आता पावा ऐसा दुखता था, सुई सर का टोसा था पूरा जी। आता पावा कमर बुखार बोले तो क्या बोल नहीं सकते। और खांसी, अरे बाप रे, खांसी कैसा कैसा, मैं खांसी रहे तो वैसा बलगम आता था, कैसा कैसा खांसी रहे तो वैसा बलगम आता था। हाँ पूरा 8 दिन से हुई। हाँ बुखार बोले तो बहुत बुखार आया था जी मैं इंदिरा गया था, इतने निजामाबाद दवाखाना छोड़ के इंदिरा दवाखाना गया जी। वहाँ बताया कुछ भी फर्क नहीं। हाँ और ये निजामाबाद में भी बताया, हाँ नहीं कुछ भी फर्क नहीं, और खांसी बहुत हो गई। ओके, टाइफाइड हुआ था ना? टाइफाइड, खांसी, बलगम, जॉइंट पेन और बुखार, पैरों में हाथों में दर्द। हाँ ये पैरों में हाथों में इतना सुई सर का बहुत बहुत तकलीफ था मेरे को। हाँ। इतना तकलीफ था, बहुत तकलीफ था। मैं उसके बाद से अब मेरे को याद आया, बोधन साहब है, जी डॉक्टर साहब है बोल के मेरे को याद आया। जी मैं वहाँ से और डायरेक्ट तुम्हारे पास आया साहब जी। तुम्हारे पास आके मैं गोलियां ले लिया जी खाली। ये 1 दिन खाया मैं, जी। ये फर्क आया। जी 8 दिन खाया, एकदम नॉर्मल पूरा बुखार अच्छा। चलेगा, खांसी चलेगा, बलगम चले गए, जी। बस कसम। ओके अच्छा आराम हुआ सब। ओके। होम्योपैथी दवा लिए सो पहले दिन में थोड़ा फर्क स्टार्ट हो गया? पहले दिन में हो गया, पूरा खत्म हो गया? 8 दिन के बाद खत्म, अभी टोटली आराम है? आराम है, कुछ प्रॉब्लम नहीं है? कुछ भी नहीं। ओके ओके।